दीदी क्या बनाया खाने में? दीदी आप यहाँ पे हो तो यहाँ पे कौन है? जीजू आप? अच्छा आप अपनी शॉर्ट फिल्म का प्रमोशन कर रहे हो। शॉर्ट फिल्म? तुम्हें नहीं पता कि मेरी शॉर्ट फिल्म आ गई है? बाबू तुमने मुझे बताया ही नहीं। लो कर लो बात। जिस तरह मेरी वाइफ को नहीं पता कि मेरी शॉर्ट फिल्म आई है, उसी तरह आप लोगों को भी नहीं पता कि मेरी शॉर्ट फिल्म आई है। दोस्तों मैंने YouTube पे 9 मिनट की शॉर्ट फिल्म बनाई है जिसका नाम है सूरज की दुल्हनिया। दोस्तों ये शॉर्ट फिल्म अगर आपको देखनी है तो YouTube पे अभी के अभी सर्च करो सूरज की दुल्हनिया, जाके देखो बहुत ही मजा आ जाएगा। लड़की का रोल किया है मैंने, जल्दी जाओ जाओ।